यो एनिमे फैंस, तुम लोगों को हैप्पी न्यू ईयर। दिस 2024 इज गोना बी एपिक बिकॉज इस साल बहुत सारे ऐसे एनिमेज रिलीज होने वाले हैं जिनके लिए मैं तो बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ। मतलब समझ लो ये सभी एनिमेज इस साल पूरा मजा दे देंगे। आप लोग बताओ, अपना एक्सपीरियंस शेयर करो कमेंट में। एंड इस वीडियो को मैं अब कंटिन्यू करता हूँ एंड उन सभी एनिमेज के बारे में बताता हूँ जिनके लिए मैं तो बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ। एंड इस साल हम लोग बिग 3 को एक साथ देखने वाले हैं, उसके साथ ऐड कर लो ड्रैगन बॉल को भी। मतलब सभी 4 पॉपुलर एनिमेज इस साल हम लोग देखने वाले हैं। मतलब इस साल हम लोग उन 4 एनिमेज को देखेंगे जिनके फैन बेस सबसे ज्यादा बड़े हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे ब्लीच 1000 ईयर ब्लड वॉर पार्ट 3। ये तो बहुत ही ज्यादा गजब का होने वाला है बिकॉज हम लोग इसमें एपिक बैटल्स देखेंगे, फाइनल शोडाउन देखेंगे एंड बानकाई रिवील्स। इसके लिए तो मैं बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ। एंड इंडिया में ज्यादा ब्लीच फैंस नहीं है, फिर भी मैं बोल दूं तुम सब लोग अगर ब्लीच नहीं देखो जाके ब्लीच पहले देखो। एंड इसके बाद आने वाला है वन पीस का एग हेड आर्क। ये भी बहुत ही ज्यादा एक्साइटिंग होने वाला है, जहाँ पे हम लोग लूफी को गियर 5 के साथ फाइट करते हुए देखेंगे। एंड वी आर सेलिंग इनटू द मिस्ट्रीज ऑफ वेगापंक्स आइलैंड एग हेड, जिसमें हम लोगों को आगे जाके बहुत कुछ पता चलने वाला है। इसमें हम लोग कुमा की बैक स्टोरी देखेंगे एंड कुमा कैसे सन गॉड निका से कनेक्टेड है वो सभी हमको जानने को मिलेगा, जिसके लिए मैं तो बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ। अगर आप लोग एक्साइटेड हो तो बता सकते हो। फिर नेक्स्ट जिस एनिमे के लिए मैं बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ वो है ड्रैगन बॉल डायमा। ये भी आने वाला है। मैं ड्रैगन बॉल का बहुत ही ज्यादा बड़ा फैन हूँ, इसके लिए मैं सबसे ज्यादा एक्साइटेड हूँ बिकॉज ड्रैगन बॉल इज इमोशन। एंड ड्रैगन बॉल डायमा में हम लोग देखेंगे गोकू या फिर जेड फाइटर्स कॉस्मिक थ्रेट्स को हैंडल कर सकते हैं या फिर नहीं। आप लोग भी रेडी हो जाओ एक्सप्लोसिव बैटल्स एंड एपिक ट्रांसफॉर्मेशन देखने के लिए बिकॉज इसमें हम लोग सब कुछ देख पाएंगे। एंड इसके अलावा भी हम लोग नारुतो के 4 स्पेशल एपिसोड्स को भी देखेंगे जो अगले साल रिलीज होने वाले थे, बट हमें तो वो एपिसोड अगले साल देखने को नहीं मिले। मतलब वो एपिसोड अभी 2024 में हम लोग देखेंगे, जिसके लिए मैं तो बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ। और इसके अलावा भी बहुत सारे एनिमेज है जिनके लिए मैं एक्साइटेड हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा देखो, खत्म नहीं हुआ है। तो अभी हाल ही में जो रिलीज होने वाला है क्लासरूम ऑफ द एलिट, इसका सीजन 3 जो भी 3 जनवरी को रिलीज होने वाला है, ये भी बहुत ज्यादा बढ़िया होने वाला है। इसमें हम लोगों को प्रोबेबली आयानो कोजी की बैक स्टोरी देखने को मिल सकती है। इस सीजन में हम लोग फिर से माइंड गेम्स देखेंगे, हाई स्टेक कंपटीशन देखेंगे। इसके अलावा भी सोलो लेवलिंग ये भी रिलीज होने वाला है 6 जनवरी को। इसके लिए भी मैं बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ। इसका मानोहा मैंने पूरा रीड कर लिया है। अगर इसकी एनिमेशन बहुत ही ज्यादा चूमे से निकल गई तो मैं बोल रहा हूँ ये एनिमे फोड़ने वाला है। फिर रिलीज होने वाला है मैस्ले मैजिक एंड मसल। ये एनीमे आप लोगों ने देखा ही होगा अगले साल, जो अच्छा चल रहा था, मुझे तो बहुत ज्यादा पसंद आया था। आपको कैसा लगा आप लोग बताओ। एंड इसके सीजन 2 में हम लोग और भी बहुत सारे स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर को भी देखेंगे, जिनके साथ हमारा मेन कैरेक्टर कैसे फाइट करेगा ये मुझे पता नहीं, क्योंकि मैंने मांगा रीड नहीं किया है, इसलिए मैं एक्साइटेड हूँ इस एनिमे में हम लोगों को क्या देखने को मिलेगा। एंड इसके साथ साथ हेल्थ पैराडाइज का सीजन 2 भी रिलीज होने वाला है एंड इसका भी मांगा मैंने पूरा रीड करके रखा है। इसकी स्टोरी बहुत ज्यादा बढ़िया जाएगी। हमारा मेन कैरेक्टर गाबी मारुदा हॉलो ये भी फोड़ने वाला है, ये और भी ज्यादा पावरफुल बनेगा। मैंने मांगा में देख लिया है, ये बहुत ही ज्यादा पावरफुल कैरेक्टर बनने वाला है। एंड आप लोग शॉक होने के लिए रेडी हो जाओ, क्योंकि ये हमें बहुत कुछ दिखाने वाला है। एंड इसके अलावा भी बहुत सारे एनिमेज रिलीज हो रहे हैं, जैसे कि काइजू नंबर 8। इसका एक ट्रेलर या फिर बोलो कि विजुअल रिलीज हो चुका है, जो अच्छा है, मैंने अभी देखा है, एनिमेशन भी अच्छा लग रहा है एंड इसकी स्टोरी तो बहुत ज्यादा गजब, तो इसके लिए भी मैं एक्साइटेड हूँ। एंड हमारा फेवरेट डीमन स्लेयर सीजन 4 ये भी आने वाला है, जहाँ पे हम लोग हाशिरा ट्रेनिंग आर्क को देखेंगे। मैं तो एक्साइटेड हूँ इन्फिनिटी कैसल आर्क देखने के लिए, बिकॉज उसमें जो फाइट हम लोगों को देखने को मिलेगा वैसा किसी में नहीं मिलेगा, और एनिमेशन तो इनकी तगड़ी है ही है। फिर एमएचए फैंस के लिए एमएचए का सीजन 7 रिलीज होने वाला है। ये एनिमे मुझे अच्छा लगता है, पर ये मेरे फेवरेट एनिमे में से ऐसे कुछ नहीं है। अच्छा लगता है, मैंने देखा है और मैं देखूंगा भी। इसके बाद बोरुटो का टाइम स्किप वाला वर्जन भी आ सकता है, मतलब बोरुटो पार्ट 2 ये भी रिलीज हो सकता है इस साल। एंड इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं मूवीज के बारे में, एनिमे मूवीज जो भी इस साल रिलीज होने वाले हैं, जिनके लिए मैं एक्साइटेड हूँ। रिलीज तो बहुत सारे होंगे। तो पहले है हाईक्यू द फाइनल बैटल एट द गार्बेज डंप। ये मूवी आने वाली है एंड ये एक स्पोर्ट्स एनिमे है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है स्पोर्ट्स एनिमे, हाईक्यू को देख लेना, बहुत ज्यादा बढ़िया एनिमेशन भी है, बहुत ज्यादा बढ़िया एनिमे भी है। एंड इसके बाद रिलीज होने वाला है माई हीरो एकेडेमिया का एक मूवी। अगर आप लोग माई हीरो एकेडेमिया का फैन हो तो जाके देख लेना, मैं भी देख लूंगा, रिलीज तो होने दो। इसके बाद रिलीज होने वाला है ब्लू लॉक मूवी एपिसोड नागी एंड ये भी एक स्पोर्ट्स एनिमे है।
इसको आप लोग देख लेना। स्पोर्ट्स एनिमे मुझे बहुत ज्यादा पसंद आता है, मतलब इनको देखने में मजा आता है। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है ब्लू लॉक, जाकर देख लेना। फिर रिलीज होने वाली है चेनसो मैन की मूवी, चेनसो मैन मूवी रियाज। ये मूवी बॉम्ब गर्ल आर्क को कवर करेगी एंड इसके लिए मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। पर मुझे सीजन 2 चाहिए था, मूवी नहीं चाहिए था। सीजन 1 देखने के बाद मैं तो एक्साइटेड था कि अभी सीजन 2 आएगा, पर उन्होंने मूवी ही गिरा दी। ये आर्क बहुत ज्यादा छोटा है, इसलिए प्रोबेबली उन्होंने इस आर्क को मूवी में कवर करने की कोशिश की है। तो मैं देख लूंगा कैसा जाता है, एक्साइटेड तो मैं हूँ। तो ये थी मेरी लिस्ट। इन सभी एनिमे सीरीज एंड मूवीज के लिए मैं एक्साइटेड हूँ। अगर आप लोग भी एक्साइटेड हो तो कमेंट में बता सकते हो। एंड मैंने अगर कुछ मिस कर दिया तो वो भी आप लोग बता देना। एंड वीडियो को लाइक कर दो। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं किसी और एक वीडियो में। टिल देन गुड बाय।